Your Honor, I would like to withdraw this petition because the main case... Who are you? The counsel, Your Honor, for the petitioner. We were told, Hamid Khan sahab, aap hai isme? Aap nahi hai is case mein? No, sir. Actually, the case before the Peshawar High Court has been... No, humare samne kaun, counsel kaun hai, ye bata dein. Aapne kal parson kaha tha ki main hu counsel. Ji, sir. Aap nahi hai counsel? Ji, sir, I'm a counsel in this case. But actually, this case against interim order, which now the final arguments have been addressed yesterday before the Peshawar High Court. And... No, you didn't stand up. I'm simply asking a simple question. Are you counsel? Yes, I'm counsel in this case. That's all, because tomorrow koi aayega kahega ji, main kisne authorized kiya withdraw karna. We have to be careful. We have to protect counsel's interest first and foremost. I realize. Aap isme counsel hai ya party? Yes, of course, Your Honor, I am a counsel as well because I have filed it, I have dropped. But Mr. Hamid Khan is a senior counsel. Yes, Your Honor, but we have stopped respecting senior counsel. No, Your Honor, he said. Ye purana rivaj hota tha, the senior maujood to junior nahi bolta tha. Aapki baat theek hai, Your Honor. Agar senior nahi ho to phir junior address karta. Ji, Your Honor. So, abhi dekhen ye to hum purani thodi, I'm old fashioned. We just follow traditions. You want to withdraw this petition? Yes, Your Honor, I want. Is chaliye isme likhe. जी ठीक ठीक ओके और अली जफर साहब भी इस केस में हैं यस योर ऑनर उनको तो इतराज नहीं है विड्रॉल पे नहीं योर ऑनर वो पेशावर में जी अच्छा इसमें लिखिए इन सब के नाम लिख दें मिस्टर सीनियर लर्नेड सीनियर काउंसिल हामिद खान मिस्टर हामिद खान एंड लर्नेड मिस्टर गौहर अली खान request for withdrawal of this petition full stop accordingly comma this petition is dismissed as withdrawn you want us to take over the election commission of pakistan sir I want that the election commission can you answer the question is it our constitutional mandate to take over the functions of the election commission of pakistan now please let me complete a thought to the extent that the election commission of pakistan is not doing something in accordance with the constitution or the law we can look into it but we are not the election commission of pakistan this point was also made very clear to you when the matter of elections came before us that we will not give the settle the date of elections which is the president or the election commission of pakistan or both they can do so and they did so we are not if you going to say today someone's paper has been snatched someone's paper has been rejected then what we are doing in law would be assuming the duties of the election commission of pakistan which is not our job if a returning officer accepts a return nomination paper illegally or rejects a nomination paper illegally there is a forum called the election tribunal okay. Now please don't start just saying election nomination papers when facts and figures have also been presented you are assuming that everything is being done by the election commission of pakistan in an election petition which number of ones which we have heard the other day election commission wasn't doing anything it was the other side candidates who said disqualify him they were contesting amongst themselves one was saying no I'm qualified the other was saying no he's not qualified election commission virtually became a bystander so just don't make allegations against a constitutional body unless you can back it up with proof आखिरी चार लाइन डिसीजन मिनट्स ऑफ मीटिंग जो है ना सर मोर ओवर प्री पोल कंप्लेंट सेल्स हैव ऑल्सो बीन एस्टेब्लिश इन ईसीबी टू फैसिलिटेट द पॉलिटिकल पार्टीज कैंडिडेट्स एंड द जनरल पब्लिक द लैंडलाइन फैक्स व्हाट्सएप नंबर्स एंड ईमेल एड्रेस ऑफ द कंप्लेंट सेल्स वर शेयर्ड विद डेलीगेशन एज वेल द आरजीसी चीफ इलेक्शन कमिश्नर इन्फॉर्म द पार्टिसिपेंट्स दैट व्हाट्सएप ग्रुप्स हैव बीन क्रिएटेड कंप्राइजिंग डीआरओज आरओज चीफ सेक्रेटरीज एंड आईजीपी टू रिजॉल्व द मैटर ऑन प्रायोरिटी बेसिस तो ये इसका आप इस्तेमाल नहीं करते जो इनकी कंप्लेंट किया किया एक भी उस पे कार्रवाई नहीं हुई सारी दुनिया तो देख रही है लेकिन ये कहते हैं इंसिडेंट ही नहीं हुआ
Nee, sir, but my lord, I'm sorry. If you file something, actually, yes, in writing. If you file something before us, that's the only way we can function. Agar sari duniya dekh rahi hai, मैं नहीं देख रहा हूँ, ठीक है? हम कोर्ट के केसेस से चलेंगे जो हमारे पास आते हैं. अगर कोई आपने कंप्लेंट की होगी, जैसे ईमेल पे या व्हाट्सएप, आपको उसका या प्रिंट आउट होगा या होगा, तो हम इनसे कम से कम पूछ तो सकते हैं. अगर आप सारी दुनिया वाली बात है तो फिर हमारे पास कोई इसका सलूशन नहीं है. I will comply with that. But what I am saying is, in the first instance, if the election commission, and as I claim that the election commission is biased and complicit in eliminating us, तो फिर आप एक्शन नहीं लेंगे इलेक्शन कमीशन के खिलाफ. स्टैट्यूटरी बॉडी हुई तो क्या हुआ? इंडिविजुअल्स तो जो है हमें एलिमिनेट करने पर लगे हुए हैं. उन्होंने खान साहब को पहले जो है कंटेम्प्ट नोटिस जाके जेल में दिया है, कंटेम्प्ट नोटिस, और फिर उन्होंने उनको डिस्क्वालीफाई किया. यू आर प्लेइंग टू द गैलरीज. नो, आई एम नॉट. यस यू आर. देयर इज नो पिटीशन अबाउट मिस्टर इमरान खान बिफोर अस. यस, बिकॉज़ लेवल प्लेइंग फील्ड. नहीं तो आप जब जाएंगे हम देख लेंगे. हम कोई अपना व्यू पहले से नहीं देते. लेवल प्लेइंग फील्ड बाय द पीटीआई. मे बी यू यूज्ड टू केसेस बीइंग decided without any facts. If you bring something before us, we'll issue notice, we'll proceed with it, we'll decide. ठीक है, मैं उनको भी बस प्लीज प्लस स्टॉप. लेट अस टॉक टू मिस्टर शाही साहब. जो आपने कंप्लेंट्स की हैं उनका बताइए. माय लॉर्ड, देखिए लिख के दे दें उसको. कल देते हैं, कल मेन रिपोर्टेशन लगी हुई है पिशावर हाई कोर्ट में. आज की हमारी रिक्वेस्ट है 1:30 बजे, 2 बजे, 4 बजे, एनी टाइम हमें शॉर्ट कैस्ट पॉसिबल. आपने ऐसा दिन चुना है जो कि सबसे मुश्किल है. आज आपको पता है वो हमने फुल को लार्ज 9-member बेंच है, उसके बाद स्पेशल बेंच है. कल सुबह ले लेते हैं आपका केस. कल सर पिशावर हाई कोर्ट में है. तो क्या फर्क पड़ा? वो मेन केस वही लगा हुआ है जिस शॉर्ट ऑर्डर के अगेंस्ट हम यहाँ आए हुए हैं. इसलिए आज का हमें जो भी टाइम जनाब को सुबह. मिस्टर हमिद खान, हमिद खान साहब लाइब्रेरी में बैठे केस तैयार कर बैठे हुए हैं, तो बुला लिए ना. जब आपके मैंने आपसे पूछा, आपने कहा मेरा केस नहीं उनका केस है. जी जी, उनका केस अहमद तो कर लेना, यहाँ तक आ जाए. हम जब आउट ऑफ द वे जाके आपको बुला रहे हैं और कह रहे हैं कि आप पूछ लें कल केस लगा लें. अगर वो कह रहे नहीं मैं नहीं आऊंगा अदालत में, वहीं मैं बैठा रहूंगा. कल के लिए वो सूटेबल नहीं है, क्योंकि कल उन्हें पिछा रहे हैं. जी सर, ये तो नहीं है. वो कल को कहेंगे जी मैं कौन है, शाहिब साहब, हमने आपसे कहा था उनको बुला लें, आप कह रहे हैं वो नहीं आएंगे. नहीं ना, चाहते हम क्या करें. से ज्यादा तो हम कुछ नहीं कर सकते ना. अगर वो जहमत भी नहीं करेंगे यहाँ तक कोर्ट अदालत तक आने के लिए, जब आप एक एलिगेशन लगा रहे, इन्होंने एलिगेशन लगाया, हमने फौरन उसका नोटिस ले लिया. बताइए, नहीं जी हम नहीं आएंगे. आई डोंट नो हाउ सिस्टम वर्क्स. या तो आप बाकी काम खत्म कर दें, अपना काम करना. आप कहेंगे जी सारी, देखें जितनी पिटिशन आपकी आई हैं किसी और की नहीं आ रही हैं, ठीक है? ना सिर्फ अब बल्कि पहले भी यही चीज थी. थोड़ा हम कुछ काम ही नहीं कर पा रहे. मज़लूम जो हम हैं, बस अब प्लीज तकरीर ना करें ना. ना सर, सच ही है ये. तो अच्छा, जब आपकी हुकूमत थी तो कितनी पिटिशन आती थी? इतनी नहीं आती थी. सबसे ज्यादा आप ही की सबसे ज्यादा आप ही की आती थी, किसी और की नहीं आती थी. अब आप हम आपसे, अगर हामिद खान साहब जहमत नहीं करना चाहते हैं आने की, उनकी मर्जी. यू कांट हैव इट बोथ वेज. के बाहर जाके स्टेटमेंट बयानबाजी कर रहे हैं कि हमारी पिटीशन नहीं लिख रही है, जब चीफ जस्टिस और अदालत में पूछ रहे हैं कि कब लगे, तो वो आने के लिए तैयार नहीं है. फिर हम ये ना करिएगा. चले अब आप हमें ये केस का बता लें, हम करें क्या इसमें. आज खोजा साहब से पूछ रहे हैं, आप बता देना क्या हम करें इस केस में. इस केस में मैं जवाब इसका मुफस्सल देता हूं, बिकॉज आई कैन रिबट एवरीथिंग दैट दे हैव सेड कि कोई इंसिडेंट हुआ ही नहीं है. ठीक है, मैं सब्सटेंशिएट करता हूं उसको. आपकी कितना वक्त चाहिए आपको? मुझे थर्सडे को लगा दें या फ्राइडे को? आपको कितना वक्त चाहिए? थर्सडे या फ्राइडे को लगा दें. लगाने का हम नहीं पूछ रहे आपको. 3 दिन कितना चाहिए? 2-3 दिन. 3 दिन ठीक है. इसमें लिखें the pursuant to the order of this court dated kya tha order 3rd of January, my lord. So the kisne file kiya? January 2020. Aapne kya kya file kiya? The election commission of Pakistan, he was secretary saab ne kiya, has filed respondent number 2, aur unhone kaha mera koi kaam nahi, main to administrative compliance karta hu. Nahi, ecp aur chief secretary. The election commission of Pakistan has filed criminal miscellaneous application number 082024 on 6 January 2024. Aaj ki hai inhone.
नहीं इन्होंने आज की पुरानी वाली ये आपने फाइल की है जी आज की है जी एलिजिबल पूछ रहे ना इन्होंने फाइल की है ना ये आपने फाइल की है तो आज हमने कॉपी देना प्लीज एज फाइल्ड इस क्रिमिनल मिसलेनियस एप्लीकेशन नंबर 08 ऑन 6 जनवरी 2024 तो डेट लिखी हुई है 60 नहीं आज इन्होंने दी है सर ये एलिजिबल मुझे भी आप दी है एलिजिबल इट वाज फाइल ऑन 6 मुझे कहा कि ये हमने फाइल की है एलिजिबल तो इससे क्या आप क्यों मुझे इंटरप्ट कर रही है